नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो Realme 16 Pro 5G का फ़ोन, तो इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर अपने फ़ोन में यहाँ पे कॉल कर रहे हो किसी को भी, तो आवाज़ जा नहीं रहा या आवाज़ आ नहीं रहा, कॉल एंड प्रॉब्लम, कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम रहेगा 100% इस वीडियो में सॉल्व करके बताने वाले। तो फ़ोन डालर पे स्केप करके रखना, जिससे आप कॉल करते हो वो स्केप करके रखोगे। फर्स्ट पे ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। फिर स्टोरेज यूजर्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद ऊपर से चौथा वाला ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा का, इस पर क्लिक करिए। राइट साइड नीचे मिलेगा डिलीट का, डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आपका फ़ोन डालर डिलीट नहीं होगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद पूरा बैक आ जाना। इसके बाद यहाँ पे कॉल करके बात करिए, आवाज़ जाएगा भी, आवाज़ आएगा भी। अगर जिसके फ़ोन में जा नहीं रहा है या आवाज़ आ नहीं रहा है, तो कॉल साउंड प्रॉब्लम है। कोई मोबाइल के नज़दीकी में दुकान पे जाके आप दिखा सकते हैं।